अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू हानिया किचन। आज मैं बना रही हूँ जी अपने किचन में शवारमा ब्रेड के साथ पिज़्ज़ा। किसी भी किस्म की आपको डो राइस करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल आपने पीटा ब्रेड लेनी है, शंग्रीला की जो है वो मैं इस पर पिज़्ज़ा सॉस यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद जिसमें मोज़रेला चीज़ डाल दूँगी। ये मेरी होममेड चीज़ है और चिकन और बेल पेपर लगाया और साथ में मैंने इस पर ओरेगानो जो है वो स्प्रिंकल कर दिया। जस्ट 1 मिनट के लिए मैंने इसको माइक्रोवेव किया था और जी हमारा गरम गरम हॉट एंड स्पाइसी पिज़्ज़ा जो है वो रेडी है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं और गर्मा गर्म इंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, मुझे फॉलो करें। अल्लाह हाफ़िज़।